यार इतनी सारी गाड़ियां देखकर तो सिर चकरा जाएगा, पर ये जो गाड़ी है ये तो वही है जो चोर ले जा रहे थे। सही पकड़ा भाई। यही वो गाड़ी है, लेकिन इसे देखने से पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। इसका तो कचूंबर बन गया।